सो फ्रेंड्स, आज जो है हम फिर से आ गए हैं केएस एंटरप्राइज में एक नए कीबोर्ड की तलाश में। तो यहाँ पे हमारे सुबोध भाई हैं और चलिए उनसे ही पूछते हैं कि कीबोर्ड में कुछ नया आया है क्या। कुछ आया है नया कीबोर्ड में? है कोकोनट का है। कोकोनट का है? कैसा है, दिखाइए एक बार किस तरह का है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, कोकोनट कंपनी के यहाँ पे पूरे स्टॉक अवेलेबल है। ऊपर साथ में हैमॉक कंपनी के भी है। तो फिलहाल कोकोनट का नया है तो वही देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आ रहे हो तो आपको जो है प्रोडक्ट टेस्ट भी कर सकते हो खोल के, क्योंकि ये जो है सील पैक नहीं है, ओपन ही रहते हैं। अब इस तरह से चेक कर सकते हो। तो कुछ इस तरह की जो है आपको पैकेजिंग देखने मिल जाएगी, काफ़ी बढ़िया एक स्टैंडर्ड पैकेजिंग। और अगर कीज़ की बात करें तो साइलेंट कीज़ है। यहाँ पे कोकोनट की ब्रांडिंग है, काफ़ी साइलेंट कीज़। अगर कंपैरिजन की बात करें तो फिंगर्स के आसपास ही ये जो है पहुंच जाएंगे, और रेट में भी उसके आसपास ही है, ज़्यादा फर्क नहीं है। काफ़ी बढ़िया है। क्या रेट रहेगा इसका आसपास, क्या रेट होगा? 400 रुपीज़। तो गाइस 400 रुपीज़ में ये ऑफिस के लिए बहुत ही बढ़िया एक कीबोर्ड आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है। तो परचेस करना हो तो आइए केएस एंटरप्राइज में और जल्दी से आपका कीबोर्ड लेके जाइए। फुल स्टॉक अवेलेबल।